ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ଅଛି ଇଏ ହେଉଛି କଳାହାଣ୍ଡି ଜିଲ୍ଲା ନର୍ଲା ବ୍ଲକର ସାତପୁର ପଞ୍ଚାୟତରେ ମୁଁ ଅଛି। ଆଉ ଆମେ ଯେଉଁ ପାଜି ବାହାଲି ଗାଁ ଅଛି, ସାତପୁର ପଞ୍ଚାୟତର ପାଜି ବାହାଲି ଗାଁ, ଆମେ ସେ ପାଜି ବାହାଲି ଗାଁକୁ ଯିବା। ଆଉ ସେ ଗାଁରେ ପରଖିବା ବିକାଶ କେତେ ସତ କେତେ ମିଛ, ଲୋକଙ୍କ ପାଖରେ ସବୁ ସରକାରୀ ଯୋଜନା ପହଞ୍ଚିଛି ନା ନାହିଁ, ଆଉ ଲୋକେ ଏଇ ଯୋଜନା ଗୁଡ଼ିକର ଲାଭ କେତେ ଉଠାଇଛନ୍ତି। ତେବେ ଚାଲନ୍ତୁ ମୋ ସହିତ ପାଜି ବାହାଲି ଗାଁ ଭିତରକୁ ଯିବା। ଗାଁ କହିଲେ କିଛି ନୂଆ ପୁରୁଣା ଘର, ଘର ଆଗରେ ଧୂଳି ଧୂସରିଆ ଗାଁ ଦାଣ୍ଡ, ପଛପଟେ ଅନୀତି ଦୂରରେ ପାହାଡ଼, ସାମ୍ନା ପଟେ ନଈଟିଏ, ଗୋଟିଏ ପଟେ ମାଳମାଳ ଫସଲ କ୍ଷେତ ତ ଆଉ ପଟିଏ ଜଙ୍ଗଲ। ଇଏ ଯଦି ଗାଁର ଚିତ୍ର ହୁଏ ଆଉ ଇଏ ଯଦି ଗାଁର ସ୍ଥିତି ହୁଏ, ଏ ଗାଁରେ ସବୁ କିଛି ଅଛି। ହେଲେ ସରକାରୀ ନଥିପତ୍ର କହୁଛି ସମୟ ସହିତ ବଦଳୁଛି ଗାଁର ଚିତ୍ର, କିନ୍ତୁ ଆଜି ସମୟରେ ବି ଏ ଗାଁର ଚିତ୍ର ଯଥା ପୂର୍ବ ତଥା ପର। ଆମ ସହିତ ସ୍ଥାନୀୟ ଅଞ୍ଚଳର କିଛି ପୁରୁଷ ଲୋକ ଅଛନ୍ତି, ଆମେ ତାଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିବା। ବାବା, ଗାଁରେ ସବୁ ସୁବିଧା ଅଛି? ଆମେ ତ ଆଇଲା ବେଳେ ଦେଖିଲୁ ରାସ୍ତା ନେଇ ଥାଏ, କେନ୍ତା କାଣା ସୁବିଧା ଅଛି? ତଥାପି ଆମକେ ଖଣ୍ଡେ ରୋଡ୍ ନେଇ ଦେବାର। ଆଗ ସରପଞ୍ଚ ହେଇଥିଲା ଆଜ୍ଞା, ମାନେ ଆମର ଯେତେବେଳେ ସାତପୁର ପଞ୍ଚାୟତର ସେ ବାବା ଏକା ଆମକେ ଘର ବନେଇ କରି ଗୋଟେ ଏକା ନଲଚୁଆଁ ଦେଇଛେ। କେତେଟା ଗଲେ ନ ନେତା ମାନେ ନଲଚୁଆଁ ଗୋଟେ ଦିଅ ଆଜ୍ଞା, ବହୁତ ଅବସ୍ଥା ହେଇଯାଉଛୁ ବୋଲୁଛୁ, ତଥାପି ହଁ ହଁ ହବା ହବା ବୋଲୁଛନ୍, ଦେଖିଲା ବେଲକେ କିଛି ନାହିଁ। ପାଣି ଯେବେ ଆମର ନଲକୁଆଁ ନସି ଯାଉଛେ, ଇଆଡ଼େ ଖାସ ବାହାଲି ପାଣି ଆଣିଯାଉଛୁ, ଇଆଡ଼େ ଗଲା ଯେ ମାଡ଼େଲ ପାଣି ଆଣିଯାଉଛୁ, ଇଆଡ଼େ ଗଲା ଯେ ନଈ ଦିନୁ ବାଲଚୁଆଁ କୁଡ଼ି କରି ପାଣି ଆଣି ଖାଇବୁଛୁ। ଏତେ ଅସୁବିଧା ନାହିଁ, ଆମକେ ସରକାର ରଖିଦେଇଛେ, ଖଣ୍ଡେ ଜାଗା ଦେଇଛେ, ଖାଲି କିଛି ଗୋଟେ ଲଗାମୁ ବୋଇଲେ ବି କି କାଁଟା ଗୋଟେ ବୁନ୍ମୁ ବୋଇଲେ ବି ଜାଗା ଖଣ୍ଡେ ନାଇଁ ନ, ଚାଲ୍ମୁ ବୋଇଲେ ରୋଡ଼ ଖଣ୍ଡେ ନାଇଁ ନା, ପାଣି ପିଇମୁ ବୋଇଲେ ଗୋଟେ ନଲଚୁଆଁ ଏକା, ଷାଠିଏ ସତୁର ଘରର ଲୋକ କେନ୍ତା କରି ଆମେ ମାନେ ଏଟାକେ ବଞ୍ଚି ପାର୍ମୁ, ଏଟାକେ ସରକାରକେ ଜନାମୁ ବୋଲି କରି। ଆଗରୁ କେନ ରହୁଥିଲି ତାର ଆଗରୁ ଆଗନୁ ବୋଇଲେ ହେ ଆଡ଼େ ଆଉ ଗୋଟେ ଡିହି ଅଛେ, ହେନୁ ହେଟା ରହିତି ହେଲାକେ ସେନେ ନେଇ ରୁହ ନ ବୋଲା, ସରକାରୀ ଜାଗାକେ ଯବ ହେଲା, ସେ ଜାଗା ନୁଇ ନେକି ଆନି କରି ରଖ୍ଲା, ନହେଲେ ସେନେ ରୋଡ଼ ରାସ୍ତା ଦେଇଥିଲା ଗୋଟେ ଥର। ଘର ତ ପ୍ରାୟ ପାଇଛ, ଇନ୍ଦିରା ଆବାସ ଘର ସବ କିରର ଅଛେ? ହଁ, ଇଟା ଅଛେ ହେଇଛେ, ହେନେ ଘର ଦୁଆର କିଛି ନାଇଁ ହେଇଥାଏ, ଇନେ ଆସ୍ଲାକେ ଘର ଦୁଆର ହେଲା, ଇନେ ଆସ୍ଲାକେ ନଲଚୁଆଁ ଗୋଟେ ହେଲା, କିଛି ନାଇଁ। ଆଚ୍ଛା, ଗୋଟେ ନଲକୁଆଁରେ କେତେ ପରିବାର? ଦେଖ, ଷାଠିଏ ସତୁର ଘରର ଲୋକ ଅଛନ୍, ପିଲା ଛୁଆ କରି ଗୋଟେ ନଲଚୁଆଁ ଧାଡ଼ି ଲମସୁଁ, ଯାହାର ଯେ ଆଗ କରି ପହଞ୍ଚିଥିବା ଦିଦି ସେ ଏକା ଆଗ ଭର୍ତ୍ତି କରବା, ତାର ପଛେ ଯେନ୍ ଯାଇଥିବା ତାର ପଛେ ଲାଗିଲେ ଯାଇକରି ପାଣି ପାଉଛନ୍। ସକାଳ ଛଅଟା ନୁ ଉଠିଲେ ପାଣି ଆଣବାକେ ଘରକେ ଏଗାର ବାରଟା ହେଇଯାଉଛେ ପାଣି ପାଉଛୁ। ଷାଠିଏ ସତୁର ଘରର ଲୋକ ଦୁଇ ଦୁଇଟା ମଠିଆ ପାଣି ଭର୍ନି ବୋଲା ବେଲକେ ଗୋଟେ ନଲଚୁଆଁ। ବର୍ଷା ମାସେ ମିଲ୍ସି କାଁ? ଆର୍ ବାକି ଆପଣ ମାନେ କିଏ କିଏ ଦାଦନ ଯାଏସନ୍ ସବୁ?
सब लोग जैसे अपन जैसा ना क्या हाँ अपन किन के जैसा हैदराबाद के बेले तमिलनाडु के बेले बेंगलोर भागी जैसे 4 मास 5 मास 6 मास कटी नस हैदराबाद तमिलनाडु जन जौसन दादन जन जैसन हेनो रहबार केनता केना रहसन हेनो आज निजे कुड़िया करसन जोरी फोरी देसन आ निजे कुड़िया करी हेने कुली बुदी करसन आ हेनो कुली बुदी करी गार कथा सुर नै पड़े गार कथा सुर पड़बा जाय गा याडे किछि नै हम खेतो नै बिलो नै बाड़ी नै किछि नै जहा कुली बुदी करी चलो सर आगर जहाँ साप फाप देखी कर देखाऊ आजा से तो मना ही गला कम से कम 18-17 वर्ष हो गला तबे कुलीभूति एका चली गार वयस्क लोक समस्ते कहले कि दादन जैसन समस्ते बोले जहाले भी आपन यंग लागुछ आपन जैसन दादन जैसे दीदी आपन किन के जैसन एरा हैदराबाद बेंगलोर तमिलनाडु सब जैसन दीदी घरे की के छन परिवार रे घरे वाले मुर्दी रछवा छे स्त्री छे मां छे समस्त उने की जैसन हां समस्त जैसन बोले सान झियो पो मन को नहीं करी दादन जीवाटा कते दुख थीसी अ का करवा दीदी घरे तो किछ नै नाना जीवा के का पड़वा पिला छुआ छाड़ी गिरी पिला छुआ सो धरी कर जासन त तो भय रोतबा काम करी गला बल के घर को पिला छुआ के छाड़ी गिरी भय थेले यार का करम किछ तो चास बात किछ तो हमर त नै ना जमी बाड़ी बोल बोल किछ नै ना जीवा को पड़सी आइ गई रास ये तो दादन रो कथा कहली समस्त जासन आइ गई रास्ता के भरु एंता हि गिरी पड़ी कते दिन नो पड़ी जाय जन दीदी कोई कोई सरपंच पांचटा सरपंच पहुंचलो ना हमर टिके धर सब उठी थिला आउ काने बोलसन बा गुटे सरपंच लुकुनाथ लुकुनाथ उठी थिला एबे आउ गुटे फेर उठी थिला नै बा आउ गुटे दीदी बोलते से सरपंच भी उठी थिला बोले पांचटा सरपंच में बदला लेना बोले पांच पंच 25 25 हला ना बोले सेटा के दीदी रोड देमो पक्की रोड देमो उनके घर देमो द्वार देमो बोली कर कहछन काहे पद वोट पाइला मात्र के रोजा भलिया बसै छन आ बुढ़ा तो सब इट भाटी जाऊ छन दीदी मो तो जाई नहीं पारे कहीं से गजपति एरिया के बुलवा काजे जाए से चेरी मूली धरी गए केते बेला 500-400 एटा घरे आनी करी दी बुढ़ा बुढ़ी खाएसन आ पो मने देश के जाएसन आ मो तो मरले भी फिकबा के लोक नहीं रहू छे जमी पिटी के सरकार लोग दे नहीं पारू छे दियो एक मड़िया मुड़ी बुनमो बोली कर कहले भी कहीं जमी तबले सरकार इन रहबार लागि कहिथिले केते जगह देमी बोली कहिथिले दीदी ओकर जमी देमी बोला दीदी आ 4-4 दिन जगह देमी बोला सेटा के देखसु बेले दीदी जिस में जगह देछ घर बनाबा काजे आ कुछ नहीं देबा चार जिस में भी नहीं देबा काहे ता केवर कथा इदा है ना दीदी घर नहीं बनाई थी अच्छा हां ना भी देतिले से गुटे घरे दुई लोग चार जिस में जगह लगे दुईटा घर बसे दे राबे त का जानो सबुटा दीदी संता को आ बुढ़ा कर तो कुछ नहीं दीदी अभी भूली जी एटा जुगुआ का गुटे रख मन छन अच्छा के केन कनाडा जीवे आपन कर घर मोर बुढ़ी संगे केन के जीवे ई गजपति एरिया जीवे बुलबा काजी चेरी मूली धरी करे सेटा भी जाप्ती करू छन दीदी चेरी मूली नहीं खुनो बोली कर सरकार लोका केनता कर नहीं गोले से तो मोर बुढ़ती हो चेरी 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 मूली बिकी जीवे होय चेरी मूली बुलाई कर सेटा पहुंचे आ सेटा भी सरकार लोग देखले नहीं चेरी मूली नहीं कुड़ो तुम्हें जो तुमके नील जहल लगे पके दम बोली कर कहले दीदी फिर फिर आओ फिर आओ दूसरा जगह के फिर जाओ सब उसका चलो छन दीदी एंता कुली भूति करे ए अंचल रे लोग के तांकर पूर्वज जो माने रही थे समस्ते सापुआ केला थे आ धीरे धीरे जेहेतु कि जितेबले यही जिनस को सरकार संपूर्ण भाव में बंद करदे एमकर रोजगार रो माध्यम जो रही ठप हो जाए गोटेपटे सरकार एमंक प्रतिश्रुति जहाँ देते जगह कथा कहतु से बसवास जो जगह कथा कहतु चाषपाई जो जगह कथा कही संपूर्ण भाव से पूरा मात्रा मिल पारे ना जहाँफल आज पर्यंत अधा पंतरिया होने अंचल पढ़ी रही आठ आप भाई पार्थे लोकंर कथा शुणी जाणी पारे कि ये अंचल पखापाखि 60 परिवार जदि कह 6-7टा परिवार को छाड़देले समस्ते ये दादन जाती तो यू अनुमान लगे पारे ये किभली भाव में मनीष को बिक्री कराए आठिकार मनीष किभली भाव में बिक्री होकर अगर राज्य में कम करती आ सरकार दादन रोकवापी जो सबू कथा कहती जो रोजगार कथा कहती लोके राज्य भितर काम करेंगे तार ये आपण मैंने नग्न चित्र देखुते हैं।